Assalamu alaikum guys, welcome back to my channel. अभी हम वापस जा रहे हैं पेशावर। निकलने से पहले ही I had to use the restroom. So खैर, I will see you guys in Peshawar now. In fact, I'll see you on the motorway. So let's go. ये sunroof खुली हुई है और इतने beautiful stars नज़र आ रहे हैं ऊपर, जो कि आप लोगों को नहीं नज़र आ रहे, but I am having a wonderful time on this journey. So everyone, come join us on our first ever grocery trip. ये पेशावर में हम अल-फतह गए थे and we decided to get some very basic essential grocery stuff. We have absolutely different taste buds. पहले तो हमने popcorns और जंक भर लिया अपनी ट्रॉली में. अब क्या लेंगे हम? Do you need cereal? Do you eat cereal? मुझे इसको बहुत पसंद है और मैंने आज तक ट्राई भी नहीं किया, पता? I've never tried these. Yeah, क्योंकि मुझे पता है. Noodles, of course. इसके बाद अब हम K&N's आए हैं कुछ K&N's की चीज़ें लेने. पहली दफ़ा हमने K&N's से चीज़ें खुद ख़रीदी हैं एंड आई जस्ट डिस्कवर्ड कि अच्छी खासी महंगी होती हैं ये सारी चीज़ें. आई यूज्ड टू ईट सॉसेजेस अपने फ्रिज से निकाल के घर पे, एंड नाउ आई अंडरस्टैंड व्हाई माय मॉम वुड बी लाइक सारे सॉसेजेस किसने खा लिए, मैं तो एक हफ्ते 2 हफ्ते के लिए लाई थी, लाइक यू नो. सो व्हेन यू एंटर योर ओन प्रैक्टिकल लाइफ तब आपको रियलाइज़ हो रहा होता है कि अपने घर पे आप कितनी चीज़ों से अनअवेयर थे एंड शुड बी ग्रेटफुल. बहुत सीक्रेट बातें कर रही थी मैं अपने व्यूअर्स के साथ. पता नहीं किससे आप कर रही थी. बुराइयाँ करी थी आपने, शॉपिंग नहीं कराई है आपने. करा दो ना. इतनी हल्की हो गई है कि जेब महसूस ही नहीं होती. मैंने तो कोई खर्चा नहीं कराया. घर की चीज़ों पे तो होता है ना फिर ट्रैप ऑब्वियसली. तो मेरे पर्सनली मैंने तो कुछ नहीं लिया ना अभी तक. ऑल्सो गाइज, वेरी ऑफ टॉपिक बट आई जस्ट वांट टू से कि ये मेरा नया मस्कारा इतना अच्छा है. आई एम सो लाइक satisfied. It's by Essence and it's the I Heart Extreme mascara. It's the waterproof one जो blue color का होता है और उस पे pink से लिखा हुआ होता है. So I highly recommend it and it's so reasonable. It's honestly under 1000 और compared to all the other mascaras, एक तो वो अच्छा भी और बहुत ज़्यादा reasonable भी है and it's actually waterproof. So अभी हम निकल रहे हैं. लाइट आ रही है. वैसे एक ड्राइव के लिए इस वक्त क्या टाइम हो रहा है? It's 9:30. So I think it's an ideal time to get cold coffee. Also, fun fact, मैंने अभी recently ये चीज़ learn की है कि जो मैं कॉफ़ी रात को पीती हूँ ना सोने से पहले, it's actually not beneficial for health. I thought that उससे कोई नुकसान नहीं होता क्योंकि मुझे नींद तो आ जाती है. But the thing is कि आपको नींद आ जाती है लेकिन it's not the same quality of sleep that you'd get otherwise. So उस sleep का आपको इतना फ़ायदा नहीं हो रहा था. आपकी रैम स्लीप नहीं होती शायद या नॉन रैम नहीं होती. खैर, इट्स वन ऑफ दोज थिंग्स. या इसलिए आपको 3 आवर्स भी नहीं, 6 आवर्स बिफोर बेड आप कॉफ़ी कंज्यूम कर ले सेफली, दैट्स फाइन. बट लाइक ट्राई नॉट टू कंज्यूम कॉफ़ी राइट बिफोर बेड जैसे मैं करती थी फॉर लाइक आई डोंट नो हाउ मेनी ईयर्स. सो इफ यू गाइज डू दैट तो नाउ यू नो. I've changed my mind and I've decided to get soft swirl instead. Which one do you want? Change your mind. Because I'm just like coffee तो मैं घर पे भी बना लूँगी. I'm craving soft swirl. Best. What do you want? Whatever you want. Ask me that again. What do you want? I want you. So we placed our order for the first time in Peshawar soft swirl. I got my chocolate nutty swirl as usual. And Rohan decided to try the brownie and vanilla ice cream combination. So इसके बाद the next day we went to Islamabad. Islamabad में let me take you guys to my fridge जिसमें मैं finally groceries रख रही हूँ. Coffees and I have still not got any time कि मैं बनाऊँ और enjoy करूँ उन्हें. हाँ, तो सबसे पहले ये चीज़ें रखनी शुरू करते हैं फ्रीज़र में. Chunks. स्टॉक अप हो चुका है आई थिंक. इसमें कमी किस चीज़ की है? आइसक्रीम. Because chicken, parathas,
burger patties, chunks, tender pops, fries, and lots of coffee. फ्रिज में और भी चीज़ें जा रही हैं, like milk, and ये केले हम यहाँ रख के चले गए थे। ये खोलो बिल्कुल ठीक। नहीं, इनसे हम बना सकते हैं बनाना ब्रेड, ऐसे केलों से। और बनाना ब्रेड गाइस, बनाना ब्रेड बनाना चाहें आप लोग तो ये केले बेस्ट होते हैं यूज़ करने के लिए। सबसे अच्छी बनाना ब्रेड इन केलों से बनती है। सम लेफ्ट ओवर चॉकलेट्स, in this beautiful fridge. Water bottles go in the fridge because बहुत गर्मी आ गई है। Assalamualaikum guys, so this is us after work. मैं यूनिफॉर्म में हूँ और ये नहीं है। तो अब हम आए हैं Centaurus. First Centaurus trip after शादी. How does it feel? Because इसके पैसे खर्च होने जा रहे हैं इसलिए, है ना? ये देखें जरा, खाली हो गई है जेब मेरी। वॉलेट इसमें है इसलिए। ब्रांड्स पे कुछ भी नहीं है। एवरीथिंग इज सो ब्लडी ओवरप्राइस्ड एंड इट्स नॉट इवन लाइक वर्थ स्पेंडिंग सो मच मनी ऑन। इसको मैंने 25,000 रुपए का बजट दिया, इसमें इसको कुछ पसंद ही नहीं आ रहा और मैं अब किधर से ला के दूँ? असली बजट बताऊँ ना? नहीं, हाँ, इतना ही दिया और कितना दिया? बस 25 को डिवाइडेड बाय 3 कर दें बस। बट स्टिल कुछ अच्छा नज़र ही नहीं आ रहा। नाइस परफ्यूम्स किसी को गिफ्ट देने के लिए। स्पेंडिंग मनी, ओ माय गॉड, कैसा लग रहा है आपको? बहुत अच्छा। कुछ भी ऐसी चीज़ नहीं मिली जो कि मैं पहन सकूँ। लाइक आई एम लुकिंग फॉर समथिंग स्लाइटली पार्टी। शादी के मास्क, ये क्या है? ग्रीटिंग कार्ड्स, क्यूट, नथिंग इवन एट खादी, सो ओवरप्राइस्ड। सो बेसिकली ये ट्रिप बहुत ही फजूल थी। मुझे लिटरली सेंटोरस से कुछ भी अच्छा नहीं मिला। और इसके बाद हम गए तहजीब। एंड लुक एट द ब्यूटीफुल मौसम अब इस्लामाबाद, और हल्की हल्की बारिश भी शुरू हो गई है यहाँ पे। It's raining एंड हमने थोड़ी बहुत गुडीज ली हैं। एक्लेयर्स जिसने पहली दफ़ा ट्राई की थी उस दिन, एंड ही लव्ड इट। ऑनेस्टली तहजीब से बेहतर एक्लेयर्स नहीं होती, एटलीस्ट लाइक इस प्राइस रेंज में। नहीं, सिनेमन रोल मैंने लिया। Oh my god, it's like raining heavily now. Okay guys, इस वक्त इस्लामाबाद में बहुत ही खूबसूरत मौसम हो रहा है। It's raining and it's windy. And I have absolutely no clue where we're going, but we're going somewhere. इससे गलत टर्न ले लिया just so that हम रेड लाइट स्किप कर सकते थे। I mean, वक्त मेरा दिल चाह रहा है अभी मैं जाऊँ, कॉफ़ी बनाऊँ, बालकनी पे बैठ के कॉफ़ी। बैठते हैं यार बालकनी में, बहुत टाइम से नहीं बैठे। वही ना, कभी नहीं बैठे एक्चुअली। अभी तक हमने बालकनी चिलिंग्स नहीं की हैं और दिस इज द परफेक्ट मौसम टू डू दैट। You are being recorded. इसने अभी कोई पेशावरी कह रही हूँ, पश्तो में कोई गाली दी है। मैंने कहा गधे। अच्छा, really? I know what गधा is in पश्तो. It is खर। हम मैकडॉनल्ड्स से बैठ जाते हैं। मौसम तो इतना प्यारा हो रहा है, तो हम सोच रहे हैं कि यहाँ से हम संडे ले लें बिकॉज एंजॉय संडे इन दिस ब्यूटीफुल वेदर। इवन दो मेरी क्लास निकल रही है बट मैंने उसको 30 मिनट आगे रीस्केड्यूल करा रही। वी हैव 20 minutes till I have to reach. Adorable little doggy. I think that's a husky. Is that a husky? I think that's a husky. सीटियाँ मार रहे हो, शर्म करो। तो लड़की को लगे मुझे मार रहा। हाँ। अच्छा गाइस, तो ये व्लॉग हम यहाँ ख़त्म करते हैं। आई विल सी यू गाइस इन द नेक्स्ट व्लॉग। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। बाय।